सो ये देखो, यहाँ काम चल रहा है और ये मिस्त्री लोग का घर। और यहाँ में हम मिस्त्री को पहचाना आया था, सामान वामान पूरा ले लिया मस्त से। तो अभी घर निकलते हैं वापस। रास्ता थोड़ा दिन का बाद एंड वो ऊपर में चपाटी बागान, जो कि अभी रास्ता कंप्लीट नहीं हुआ है। तो कुछ दिन के बाद जब रास्ता कंप्लीट हो जाएगा ऊपर जाएंगे हम, ऑफ रोडिंग करके आपको दिखाएगा। ऊपर जाके ऑफ रोडिंग करके दिखाएंगे। अभी रास्ता कंप्लीट नहीं हुआ है तो अभी ऑफ रोडिंग नहीं कर सकता है, क्योंकि जब बाद में रास्ता कंप्लीट हो जाएगा आपको एक बार अपनी पेन तरफ से वहाँ ऑफ रोडिंग दिखाएंगे। ऑफ रोडिंग वाला सीन हो जाएगा तब। तो आज के लिए बस इतना ही। मज़ा आ रहा है एकदम। चलो तब तो आज के लिए निकलते हैं अभी यहाँ से सीधे वापस घर की ओर। वापस घर की ओर निकलते हैं वापस, क्योंकि अभी चलना है हमें घर की ओर। तो कुछ काम नहीं है, अभी धीरे धीरे जाएंगे। अपनी बसंती भी खतरनाक भागा है अभी। तो अभी जस्ट एक ऐसे सीन हुआ था कि मेरा फ़ोन जो माउंट से निकल गया था, पता नहीं क्या हुआ था, आई डोंट नो क्या हो गया था। अभी माउंट से निकल गया था क्या फ़ोन, जो जस्ट अभी वो पहुंचने के साथ साथ फ़ोन जो माउंट से गिर गया। पता है, माउंट से निकल के गिर गया मिट्टी में। तो पता नहीं कैसे हो गया, पता नहीं किसे गिर गया, आई डोंट नो, बट गिर तो गया, वो तो पता है, बस गिर गया। तो माउंट रिस्की हो गया, नया वाला माउंट लेना पड़ेगा। ऐसे वाला सीन हम लोग मोटो ब्लॉगिंग जो फ़ोन से स्पेशली करता है, ऐसे वाला सीन होते रहता है हम लोग के साथ में। तो रिस्की है बहुत ज़्यादा कि आपका मेरा फ़ोन लिया हम इतना हाई प्राइस में, तो इतना दाम से लेने का, फिर ऊपर से मेरा एप्पल भी हो, वैसे भी एप्पल का प्रोडक्ट और ऐसे भी टूटने से इतना दाम होता है। तो अचानक गिर के टूट गया बोलने से, गॉड डैम इट, इट विल वेरी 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 एक्सपेंसिव फॉर मी। तो इतना प्राइस, एक्सपेंसिव प्राइस में हमें मेरा फ़ोन को लिए फिर गिर के फिर कुछ भी सामान टूट गया बोलने से, ओह माय गॉड। तो सच में सोचने का लायक हो जाएगा कि अब हमको इसका जो डिस्प्ले है वो मिलता है मुझे 20,000 पे। डिस्प्ले मेरा डिस्प्ले 20,000। उसके बाद और भी सामान कुछ बनाने में ही पूरा निकल जाएगा मेरा बहुत सारा खर्चा, खतरनाक वाला। तो इतना खर्चा निकल जाएगा, उसके वजह से टूट के गिर गया बोलने से बहुत लॉस है सोचने से।